और अब अगली बड़ी खबर नैनीताल से। नैनीताल जिले में तेज बारिश का कहर। मांगोली में आकाशीय बिजली गिरने से 2 गायों की मौत हो गई। बिजली गिरने से गौशाला जलकर खाक हुई। पीड़ित ने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई तो तेज आवाज के साथ गिरी आकाशीय बिजली। मांगोली में रात बारिश के चलते तेज आवाज के साथ आकाशीय बिजली गिर गई, जिससे गौशाला में आग लग गई और दोनों गायों के साथ गौशाला जलकर राख हो गई। पीड़ित ने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई।